हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं सूखा खांसी, बलगम खांसी में यूज होने वाली कुछ मेडिसिन। पहला है अश्ताकंड। बलगम वाली खांसी को दूर चेस्ट में हो जाती है तो यूज करते हैं। ये 2 चम्मच कर सुबह शाम खाना चाहिए। पेंटोडी, ये गैस खाली पेट में लेनी चाहिए। एजिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक दवा है, संक्रमण को बाहर निकालने में मदद करती है। बेटनिसोल टेबलेट, सांस लेने में सूजन हो जाती है तो इसको लेते हैं। थैंक यू।